तो हेलो गाइस, आज का हमारा चैलेंज है पक्षियों का फोटो देख के बताना है पक्षियों का नाम। तो स्टार्ट करते हैं। कहाँ है यार लोग, अब देखा तो सही है, देखा तो ऐसे किया। उल्लू। गधे ने मुझे उल्लू बनाया था ना, वो याद है मुझे। तीतर। नीलकंठ। चिमकादड़।